सुनो, वो सुबह मुन्ना आता है ना पेपर वाला, ये शर्ट उसको दे देना। क्यों? पहनता हूँ नहीं मैं, उसके काम आ जाएगी। ठीक है, यहाँ रख दो, मैं कल दे दूँगी। ठीक, शुक्रिया दीदी। जब मैंने मुन्ना को तुम्हारी शर्ट दी ना, तो वो बहुत खुश हो गया था। अच्छा लड़का है। मैं देखती हूँ। तुम? कौन है? सर मैं, वो ना आपके पैसे लौटाने आया था। कैसे पैसे? दीदी आपने जो सुबह सेट दी थी ना मुझे,